1,40,000 सीसी कोडिन युक्त सिरप रायबरेली में परचेस की गई लखनऊ ट्रांसपोर्ट नगर से। इन सिरपों को जो बैन की गई हैं, आखिर इनकी खरीद फरोख्त कौन कर रहा है? लखनऊ प्रयागराज हाईवे पर स्थित अजय फार्मा मेडिको की तरफ से लखनऊ ट्रांसपोर्ट नगर से 1,40,000 सीसियां कोडीन युक्त सिरप खरीदी गई। इस मामले की शिकायत हुई। शिकायत पे रायबरेली जिले के ड्रग इंस्पेक्टर शिवेंद्र सिंह ने जब छापेमारी करी, छापेमारी के दरमियान दुकान में ताला मिला और ताला मिलने के साथ साथ खबर आई कि अजय फार्मा के ऑनर फरार हैं। क्यों? क्योंकि उनको जानकारी मिली थी कि उनके खिलाफ जांच चल रही है, और ऐसी जांच जो चारों तरफ अगर बात करें तो पूरे भारत में, चाहे वो छिंदवाड़ा हो एमपी का, चाहे वो राजस्थान हो, चाहे वो उत्तर प्रदेश हो, चाहे तमाम ऐसे राज्य, तमाम ऐसे शहर जो मौत की आगोश में सिरप की वजह से बच्चे जाते नजर आ रहे हैं या जा रहे हैं। शासन केंद्र का और राज्यों का अलर्ट है। इन सिरपों को जो बैन की गई हैं, आखिर इनकी खरीद फरोख्त कौन कर रहा है? कौन है दवा के नाम पर मौत खरीदने वाला? 1,40,000 सीसी कोडिन युक्त सिरप रायबरेली में परचेस की गई लखनऊ ट्रांसपोर्ट नगर से। उस पे ड्रग इंस्पेक्टर शिवेंद्र सिंह को जब जानकारी मिली, तो जानकारी के बाद उन्होंने अपना हंटर घुमाया, और हंटर घुमाने के साथ साथ मौके पर पहुंचे और अजय फार्मा नाम की जो मेडिको की दुकान है उसको उन्होंने सील किया है। आप तस्वीरों में साफ देख सकते हैं कि दुकान पर ड्रग इंस्पेक्टर ने जाकर के सील किया है और चस्पा किया है। और जब इस विषय पर आईबीसी 24 की शिवेंद्र सिंह ड्रग इंस्पेक्टर रायबरेली से बात हुई तो उन्होंने बताया कि मामले का संज्ञान लेकर के जांच की जा रही है, डॉक्यूमेंटेशन कलेक्ट किए जा रहे हैं। आगे की जो उनकी अपनी कार्रवाई है वो डीएम हर्षदा माथुर रायबरेली के नेतृत्व में शासन प्रशासन को सौंपी जाएगी, और जो भी इसमें आगे संलिप्तता होगी जिन भी लोगों की, उनको बख्शा नहीं जाएगा। उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। ऐसी जो दवाएं बैन की गई हैं राज्य सरकार और केंद्र सरकार की तरफ से, अगर ऐसी गतिविधियों में खरीद फरोख्त किया जाएगा तो उनको कहीं ना कहीं बख्शा नहीं जाएगा, और आने वाले समय में एक जबरदस्त तरीके से कार्रवाई होगी। यह आश्वासन ड्रग इंस्पेक्टर शिवेंद्र सिंह ने मीडिया को दिया है और लोगों को दिया है, और ऐसी दवाओं से बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के आगाह भी किया है लोगों को कि आने वाले समय में डॉक्टर के बिना प्रिस्क्रिप्शन के कोई भी ऐसी दवा आप परचेस ना करें अगर वो बैन है तो। इसको लेकर के ताजा मामला जैसे मैंने बताया कि 1,40,000 सीसी कोडिन युक्त सिरप अजय फार्मा की तरफ से परचेस की गई, जिसपे जांच ड्रग विभाग या अगर बात करें औषधि विभाग की तरफ से की जा रही है। मैं इंद्रवीर सिंह, आईबीसी 24 के लिए रायबरेली।